Pennzoil Ultra Platinum Full Synthetic SRT, and it says race trusted 9 quarts. The Hellcat. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रोनी है और आप देख रहे हैं आरजी व्लॉग। यार भाई आज मेरी हेलकैट का ऑयल चेंज है यार, पहला ऑयल चेंज। वाह, शुक्र है अल्लाह ताला, लाख लाख शुक्र है अल्लाह ताला, लाख लाख शुक्र है अल्लाह ताला, लाख लाख शुक्र है। आज पहला ऑयल चेंज है, इस बारे में अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा कर रहा हूँ कि भाई मेरे 500 माइल हो गए। अब मैं गाड़ी की ऐसी की तैसी मार सकता हूँ, अब गाड़ी को फ्लोर कर सकता हूँ। और आज राशिद भाई को गाड़ी भी लेनी थी तो उन्होंने आज अपनी ड्रैंगो टेस्ट ड्राइव की है। It sounds good. It does. भाई राशिद भाई ड्रैंगो चला रहे और सामी बैठा हमारे साथ। I mean, you've ridden in a Hellcat, so don't compare it. No. But man, I never drove a Hellcat, so Yeah. I mean, like, I'm just. Why are we going 25? Yeah, we gotta go faster. We're gonna get pulled over. Yeah, for impeding traffic. Yep. See, it's quick. No, this one is better. This one is a whole lot better than the one that I remember driving in RT. Yeah. This one's Horse. quicker. Because this is also 8-speed. From this light. Okay, pick up late. Yeah. जब तक पीछे वाला बंदा, हाँ, जब तक पीछे वाला बंदा वो नहीं करता ना, हाँ, हॉर्न नहीं मारता, पागल हो गया, चला। अरे मार दिया। हाँ, व्लॉग बनने चाचा। नहीं, ये वाला पार्ट तो मैं डालूंगा। राजीव भाई गालियां देते हुए पकड़े गए भैया। सामी बैठा हमारे साथ भाई, हेलकैट डीलरशिप पे खड़ी है, सामी की स्कैट पैक भी डीलरशिप पे खड़ी है। ओह शिट, ओके, प्रेस ब्रेक, Okay. अब चले जाओ। Just go. Holy shit, that was a good pickup, bro. Already he's doing already. Damn, He's only doing 60. Yeah. that was good. That was quick. कैसे फील है? But when you brake, torque it, when you're at say you're at a light and there's nobody in front of you, you tap, you put your foot on the brake, give it a little bit of gas, and then you let go of the brake and you floor it, and then it launches. What do you mean? Say that again. So you put your foot on the brake all the way. Go ahead. That's fast as fuck. Look at your speed. It's going up so fast. इसको definitely काम तो कराना पड़ेगा speed पर. Yeah, we can put the muffler delete on it. See, that's how we know the brakes are getting hot. तो ड्रैंगो भी बड़ी अच्छी लगी उन्हें। अब हम लोग इंशाल्लाह 1-1.5 महीने बाद, उन्होंने अपनी बिल्ड की है ड्रैंगो, तो वो इंशाल्लाह 1-1.5 महीने बाद आ जाएगी। मेरे पास मेरी गाड़ी का सारा सामान है, ऑयल फिल्टर, सब कुछ, परफॉर्मेंस ऑयल फिल्टर। ये देख लो, मोपार वालों का मैंने लिया है सब कुछ। 1 मिनट, सिग्नल खुल गया। मोपार वालों का मैंने ऑयल फिल्टर लिया है, ऑयल भी मेरे पास परफॉर्मेंस का है। तो आज हम आपके सामने करवाएंगे हेलकैट का ऑयल चेंज। उम्मीद है आपको पसंद आएगा, तो हम आपसे मिलते हैं ऑयल चेंज की दुकान पे, ठीक है? Well, performance oil filter, got the oil right here. Pennzoil Ultra Platinum Full Synthetic SRT, and it says race trusted 9 quarts. The Hellcat boy. You know, behind SRT, what up? you know, behind this headlight is just a big square. It just broke it in. Just get the oil change. Alright, SRT. अच्छा, इनको लेटोस भी दिखा देते हैं भाई, ट्रंक में रखो। Do you guys want a window sticker or are you just gonna keep No, track? we're just gonna keep track of it. Yeah. They'll just leave like a gooey mesh. Right. I agree. Middle. Yeah. चलो भाई, अब हम आपसे मिलते हैं ऑयल चेंज के बाद, ठीक है? हाय भैया, हाय। बड़ी सर्दी है। ऑयल चेंज हम लोगों ने करा लिया। हेलकैट मेरे पीछे खड़ी है, देख रहे हो भैया। और ये सामी है, और ये सामी की स्केट पैक खड़ी है। अभी हम लोग, सामी मेरे साथ होता है, आपको पता है सामी को, मैं जहाँ भी जाता हूँ सामी को साथ लेके जाता हूँ। सामी होए, ओ सामी होए, बेटा किधर हो? Mufasa fucking called me. Mufasa called me. We gotta go to the bank real quick to get his money real quick. Which bank? जो स्केट पैक है भाई सामी की। भाई मैं अपना व्लॉग बना रहा हूँ, दफा हो तुम दोनों ही। और हेलकैट का ऑयल चेंज करा लिया भैया।
और मैंने टायर्स डिग्गी में रखे हुए हैं। अभी हुड खोलने, स्मेल, ओए होए होए होए, ये होती है स्मेल। डिग्गी कैसे खुलती है? ओह शिट, गाड़ी स्टार्ट नहीं करनी, डिग्गी इससे खुलती है ना। ये टायर रखा है भाई, ये टायर रखा है, और ये ऑयल है भाई मेरा। ऑयल चेक कर लो, रेस अल्ट्रा प्लेटिनम, रेस ट्रस्टेड, कार्बन न्यूट्रल, SRT भैया, SRT पेंजॉइल। ये मैं ऑयल यूज़ करता हूँ, तो यू नो अच्छा ऑयल यूज़ करें, क्योंकि भाई देखें, आप लोगों को एक बात बताता हूँ, आपने अगर अपने इंजन का ख्याल रखना है ना, अगर आपको अपने इंजन बहुत अच्छा चाहिए तो ऑयल टाइम पे चेंज कराना है। सामी सही कह रहा हूँ कि गलत? अपने इंजन का ख्याल रखना है तो ऑयल चेंज, राइट? Oh yeah, oil change is the biggest thing you can. इधर बोल, कैमरे में बोल भाई, इन लोगों को लग रहा है मैंने पीछे Oil change सबसे बड़ी चीज गाड़ी के लिए है। सबसे बड़ी चीज oil change and tires. ऑयल चेंज एंड टायर्स, या ऑयल चेंज एंड टायर्स। अगर टाइम पे ऑयल चेंज नहीं कराओगे तो इंजन की बच जाएगी, फिर आप लोगों को उल्टे सीधे उस्तादों के पास जाना पड़ेगा, वो आपको पैसे बताएंगे, पैसे लूटेंगे, और पता नहीं क्या कोई जुगाड़ करके आपको वापस भगा देंगे। ऑयल चेंज सिर्फ और सिर्फ आपकी, आप गाड़ी लेते हैं और उसको ऑयल चेंज आप अफोर्ड नहीं कर सकते, then don't buy the car. हाँ, गाड़ी अगर आप गाड़ी या फिर मोटरसाइकिल खरीदते हैं और उसका ऑयल चेंज अफोर्ड नहीं कर सकते तो क्यों लिए भाई, क्यों लिए? अगर उसका ख्याल ही नहीं रख सकते तो भाई ली क्यों है? राइट के रॉन्ग, बाहर कैसे जाएंगे? चलो सही है, चलो भाई हम लोग आपसे मिलते हैं गाड़ी में। अभी मैं सामी के साथ खाना खाने जा रहा हूँ, ये मेरा ऑयल चेंज का व्लॉग था, तो अभी हम आपसे गाड़ी में मिलते हैं, वहाँ पे व्लॉग एंड करेंगे, ठीक है भैया? यो लिसन, चलो भाई हम लोग अभी खाना खाने जा रहे हैं। हेलकैट का ऑयल चेंज हो गया है और अभी हम लोग खाना खाने जा रहे हैं। सामी खिलाएगा खाना, क्योंकि जब से मैंने हेलकैट ली है ये इतना पेट्रोल पी रही है। मैं भाई ना, मैं गरीब। इधर आई विल लेट दिस ट्रक पास। फक ओए डूड, लेट्स गो। You know I got Brembo brakes, bro. You know I got Brembo brakes, bro. I'll make it. I'll make it. Made it. Ha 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 ha. See? Brembo brakes. What are you called? Brembo brakes. ये मैंने सुल्तान बेकरी से ली, कराची सुल्तान बेकरी। अच्छा भाई हम लोग खाना खाने जा रहे हैं, ऑयल चेंज हो गया, राशिद भाई की गाड़ी हम लोगों ने स्पेक आउट करवा। I was telling you watch that pothole. You're good though. ये पार्ट मैं काट दूंगा यार, ये मेरी बेइज्जती होगी व्लॉग में। Bro, it was literally right in front of you. I thought that was a piece of rubber. I was like, bro, watch that pothole. Why would you want to go over a piece of rubber? Oh, rubber is soft. इतने खड्डे हैं ढेर पर में, इसलिए मैं आना नहीं चाह रहा था। भाई हीट तो कम करो बहन की, हम मेरे कुल्ले सूज गए। खैर भाई अभी हम लोग खाना खाने जा रहे हैं, व्लॉग का एंड है। ऑयल चेंज हो गया, राशिद भाई की गाड़ी स्पेक आउट करवा ली, इंशाल्लाह 1.5 महीने बाद उनकी गाड़ी भी आ जाएगी इंशाल्लाह। दुआ करें भैया, और सामी भी अपनी गाड़ी ले आएगा इंशाल्लाह। कितने देर में ला रहा है? सून कितना होता है अब? मूनसून तो बारिशों का मौसम आ रहा है भाई। 14 फरवरी आ रहा है, आपका भाई ना थोड़ा रोमांटिक है, इसलिए मूनसून की बातें कर रहा है। तो भैया हम लोग आपसे अगले व्लॉग में मिलते हैं। आई होप आपको व्लॉग अच्छा लगा होगा। अपनी गाड़ी का ऑयल चेंज अच्छे से कराओ भैया, अच्छे से ऑयल चेंज कराओ और रियल ऑयल डालो। ऑयल नहीं चेंज कराओगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, गाड़ी तबाह है, ठीक है? और बाइक भी ऑयल चेंज टाइम पे होना चाहिए, और टाइम से पहले भी करा सकते हो, ऐसा कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है? तो आप लोग अपना ख्याल रखो, हम आपसे मिलते हैं अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़। आप लोगों को मेरा चुम्मा, हेटर्स को मेरा बड़ा वाला पप्पा, और अल्लाह हाफिज़।